हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube चैनल एसएस इलेक्ट्रीशियन पर। जैसा कि आप देख सकते हैं, एक हमारे सामने मिक्सर मशीन है जो कि एक कस्टमर की है। कस्टमर का कहना यह है कि ये जो मिक्सर मशीन है यह बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है और इसकी जो ये बटन है ना, जो एक रोटरी स्विच है ना, वो सही ढंग से काम नहीं कर रही है। तो हम इस प्रॉब्लम को इस वीडियो में समझेंगे और उसको फिक्स करेंगे। किस प्रकार से इसकी प्रॉब्लम को फिक्स किया जाएगा, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, ताकि आपको भी अगर मिक्सर मशीन में ऐसी प्रॉब्लम आती है, ऐसी समस्या आती है, तो आप उसको सही कर सकें। तो यहां पर देखिए, जो हमारी मिक्सर मशीन है, इस मिक्सर मशीन को सबसे पहले हम सप्लाई में लगा करके दिखा देते हैं कि इस मिक्सर मशीन में प्रॉब्लम क्या है। यहां पर देखिए, जो ये इसकी स्विच है ना, इसकी स्विच घुमाने पे ये इसका लग रहा है कि अंदर से वायर सब घूम रहा है। तो इस स्विच को भी हम सही करेंगे। और यहां पर जो हमारा ये कपलर है, ये तो घूम रहा है, जरूर घूम रहा है, लेकिन आवाज बहुत ज्यादा मिक्सर मशीन से आ रही है। अभी आपको सप्लाई में लगा करके दिखा देते हैं। ये इसका रहा मेन लीड। अब मेन लीड को हम लगा लेते हैं यहां पर सॉकेट में हमने मेन लीड को लगा लिया। अब इसको हम ऑन करते हैं। देखिए, जैसे ही ऑन किया, ऑन तो नहीं हुआ, लेकिन अब हम यहाँ पर इस स्विच को ऑन करेंगे, रोटरी स्विच को, जो मिक्सर मशीन में स्विच लगी हुई है। इसको घुमाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो आपने देखा होगा कि कितनी ज्यादा आवाजें आ रही हैं इस मिक्सर मशीन से। तो हम इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे, इस प्रॉब्लम को सही करेंगे कि कैसे यह प्रॉब्लम सही होती है। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए हम यहाँ पर वायर को निकाल लेते हैं। वायर को निकालने के बाद आपको करना क्या है, मिक्सर मशीन को सबसे पहले यहाँ से पीछे से जो स्क्रू दिए गए रहते हैं, उन स्क्रूओं को खोलना होता है। तो चलिए हम उन स्क्रूओं को खोल लेते हैं। उन स्क्रूओं को खोलने के लिए हमको स्टार पेचकस की जरूरत होगी। यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं, और इसको लगा करके हम सारे स्क्रूओं को खोल लेंगे। यहां पर हम आपको दिखा दें तो 1 2 3 4 5 और 6 स्क्रू लगाए गए हैं। तो 6 स्क्रूओं को हम खोल लेते हैं। तो यहां पर देख सकते हैं सभी स्क्रू खुल गए और पीछे का कवर भी हमारा खुल गया। पीछे का कवर खुल जाने के बाद ये जो हमारा सर्किट ब्रेकर है, इस सर्किट ब्रेकर में लगे हुए वायरों को इस प्रकार से निकाल दिया जाएगा ताकि ये प्लेट हमारा अलग हो सके। यहां पर अंदर में आप देखेंगे तो इतनी ज्यादा गंदगी है, इसको साफ करना पड़ेगा, इसकी सफाई करनी पड़ेगी पूरी तरह से। और उसके बाद हम इस मोटर को निकालेंगे, इसमें देखेंगे क्या प्रॉब्लम है, कहां से आवाजें आ रही हैं। तो ये सब जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो यहाँ पर देखिए, जो यहाँ पर रोटरी स्विच लगी है, ये रोटरी स्विच बिल्कुल इस तरह से घूम रही है। इसमें किसी भी नट बोल्ट से इसको टाइट नहीं किया गया है। तो हम इसकी प्रॉब्लम को भी फिक्स करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जो इसमें थिम्बल लगाए गए हैं, उन सभी थिम्बलों को हम निकाल लेते हैं। अब थिम्बल अगर आपको हाथ से इस तरह से निकालने नहीं आता है, तो आप पेचकस की मदद से भी निकाल सकते हैं। पेचकस की मदद से कैसे निकालना है, कुछ इस प्रकार से पेचकस को ऐसे लगाइए और उसके बाद ऐसे घुमा दीजिए पेचकस को। तो इस तरह से ये आराम से निकल जाता है। तो यहाँ पर देखिए, सभी थिम्बल यहां से निकल गए इस स्विच से। इस स्विच से थिम्बल के निकल जाने के बाद इस स्विच को भी निकाल लेते हैं और इसमें देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो यहां पर देखिए, इसका जो नोब होता है, इस नोब को इस प्रकार से खींच लेना है। इस नोब को खींचने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं प्रॉब्लम आपको समझ में आ गई होगी। इसका जो नट है, ये नट बिल्कुल खुल चुका था। इस वजह से ये जो रोटरी स्विच है, ये सही ढंग से काम नहीं कर पा रही है। तो यहां पर हम क्या करते हैं, इसको इस तरह से लगा देंगे। लगाने के बाद नट को कस देंगे तो इसकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो चलिए हम इसको यहां पर साइड में हटाते हैं, बाद में इसको करेंगे। अब यहां पर देखिए, जो हमारी ये मेन लीड है, इस मेन लीड को हम यहां से निकाल लेते हैं इसकी बॉडी से। तो देख रहे हैं, ये मेन लीड निकल चुकी है। और मेन लीड के निकल जाने के बाद अब ये हमारा बचता है केवल मोटर। अब इस मोटर को खोलना है। तो मोटर को खोलने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, नीचे 4 स्क्रू आपको दिखाई दे रहे होंगे। एक स्क्रू यहां है, दूसरा यहां है, तीसरा यहां है, चौथा यहां है। चारों स्क्रू को खोलना होगा। लेकिन चारों स्क्रू को खोलने से पहले आपको करना क्या होगा, यहां पर जो कपलर लगाया गया है, इस कपलर को खोलना पड़ेगा, नहीं तो मोटर पूरी तरह से बॉडी से निकल नहीं पाएगा। तो यहां पर देखिए, जो ये कपलर है ना, इस कपलर को खोलना है। तो कपलर खोलने में बहुत लोगों को दिक्कत होती है। तो कपलर खोलने में कोई दिक्कत आज के बाद नहीं होगी, क्योंकि आप समझ नहीं पाते हैं कि ये कपलर चूड़ी वाला है या फिर बिना चूड़ी वाला है। तो हम आपको समझाते हैं कि कपलर चूड़ी वाला कैसे पहचाना जाएगा और बिना चूड़ी वाला कैसे पहचाना जाएगा। तो अगर बिना चूड़ी वाला होगा तो उसको पेचकस की मदद से कुछ इस प्रकार से निकाला जाएगा, और अगर चूड़ी वाला होगा तो उसको घुमा करके निकालना पड़ेगा। तो यहां पर आपको पहले पहचान करनी होगी कि कपलर कौन सा वाला है, चूड़ी वाला है या फिर बिना चूड़ी वाला है। तो यहां पर आप देख सकते हैं, हम आपको कपलर की पहचान करवाना सिखा देते हैं। एक कपलर हमने और रखा हुआ ताकि आपको हम समझा सकें। तो ये जो कपलर है ना, देख सकते हैं, ये जो कपलर है, ये चूड़ी वाला कपलर है। अब हमने ऊपर से ही देख के कैसे बता दिया, आप भी जान पाएंगे। तो यहां पर देखिए, जो हमारा ये कपलर है ना, ये चूड़ी वाला कपलर है। चूड़ी वाले कपलर में कहीं भी
गड्ढे नहीं बने होते साइड में, किनारे में गड्ढे अगर बने होते हैं ना तो समझिएगा कि वो जो कपलर है ना चूड़ी वाला नहीं है। तो यहां पर देख सकते हैं इस कपलर में कहीं भी गड्ढा साइड में नहीं बना होगा। गड्ढा कहां पे बना होगा? इस साइड में, यहां पे और यहां पे बना होता है, लेकिन इसमें कहीं भी आपको गड्ढा नहीं दिखाई दे रहा है। तो इसलिए यह वाला जो कपलर है यह चूड़ी वाला कपलर है। बिना चूड़ी वाला जो कपलर होता है उसमें गड्ढे बने होते हैं। तो यहां पर देखिए ये वाला जो कपलर है यह बिना चूड़ी वाला कपलर है। क्यों? क्योंकि इसमें हम आपको गड्ढे दिखाते हैं कि इसमें गड्ढे बने हुए हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं एक गड्ढा यहां पे बना हुआ है और एक गड्ढा यहां पे बना हुआ है। इसका मतलब कि ये जो हमारा कपलर है यह घुमा करके नहीं निकलेगा, यह चूड़ी वाला कपलर नहीं है। यह पेचकस की मदद से निकाला जाएगा, इस तरह से उठा करके यह निकाला जाएगा, तब ये जो हमारा कपलर है वो निकलेगा। आई होप आपको कपलर की पहचान करना समझ में आ गई होगी। एक बार फिर से और हम बता देते हैं कि जो चूड़ी वाला कपलर रहेगा ना उसमें गड्ढा नहीं बना रहेगा और जो चूड़ी वाला कपलर नहीं रहेगा उसमें गड्ढा बना रहेगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये चूड़ी वाला कपलर नहीं है तो इसमें गड्ढा दोनों साइडों में बना हुआ है, यही इसकी पहचान होती है। तो अब हम इस कपलर को घुमाकर निकालने का प्रयास ही नहीं करेंगे क्योंकि हमको पता चल गया ना कि यह कपलर कौन सा वाला है, चूड़ी वाला है या फिर बिना चूड़ी वाला है। तो यह कपलर बिना चूड़ी वाला है, तो जब बिना चूड़ी वाला कपलर है तो वो चूड़ी पे होता ही नहीं है, तो उसको घुमाएंगे तो टूट जाएगा। तो इसलिए इसको निकालेंगे इस तरह से स्क्रू ड्राइवर की मदद से। स्क्रू ड्राइवर दो ले लेंगे, दो स्क्रू ड्राइवर ले लेने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से लगाना है और इस प्रकार से लगाने के बाद दोनों साइड से इस तरह से उठाना है तो ये आराम से बिल्कुल निकल जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये जो कपलर है यह बिल्कुल आराम से निकल गया। अगर आपको गड्ढा उस साइड से नहीं दिखाई दे रहा था तो यहां से देख सकते हैं आप इस साइड में गड्ढे बने हुए हैं और ये जो कपलर है यह चूड़ी वाला कपलर नहीं है। एक हम दूसरा वाला कपलर जो आपको दिखाए थे उसको भी दिखाएं तो यहां पर देखिए यह चूड़ी वाला कपलर है, इसमें अंदर में चूड़ी बनी हुई है जिसको टाइट किया जाएगा, घुमा करके टाइट किया जाएगा। तो दोनों कपलर में आपको अंतर समझ में आ गया होगा और किसको कैसे निकालना है वो भी समझ में आ गया होगा। अगर आप चूड़ी वाला कपलर निकालना चाहते हैं और उसको देखना चाहते हैं कैसे निकलेगा तो हमारी मिक्सर मशीन की और भी वीडियो पड़ी हुई है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें हमने ये वाला कपलर निकाल करके दिखाया था। तो चलिए अब हम मोटर को खोलते हैं। मोटर को खोलने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, पीछे में स्क्रू दिया गया है, उन सभी स्क्रूओं को खोल लेना है। तो चलिए स्क्रूओं को खोल लेते हैं। 4 स्क्रू इसमें दिए गए हैं, चारों स्क्रूओं को खोल लेना है। तो चलिए चारों स्क्रू को खोल लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो यहां पर चारों स्क्रू खुल चुके हैं। चारों स्क्रू के खुल जाने के बाद अब ये मोटर आराम से निकल जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं एक स्क्रू शायद थोड़ा सा लगा हुआ है तो उसको भी ढीला कर लेते हैं। तो यहां पर देख सकते हैं ये जो मोटर है ये बिल्कुल आराम से निकल जाता है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या ही नहीं हुई कि मोटर कैसे निकलेगा। तो यहां पर आप क्लियर तरीके से देख पा रहे होंगे कि मोटर आराम से हमारा निकल गया इस हाउसिंग से। अब यहां पर जो मोटर है ना, इस मोटर से ही आवाज आ रही थी, तो इस मोटर से आवाज आ रही थी तो मोटर को कैसे सही किया जाएगा, कैसे उसको ठीक किया जाएगा, हम आपको आगे बताएंगे। यहां पर देखिए मोटर बिल्कुल गंदा हो चुका है तो इसको कपड़े से थोड़ा इस तरह से हम सफाई कर लेते हैं और सफाई कर लेने के बाद इसको हम खोलेंगे और खोलने के बाद इसमें ऑयलिंग ग्रीसिंग जो भी इसमें चाहिए होगा हम वो करेंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से इसकी सफाई कर लेना है पहले, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा गंदगी आ चुकी है। तो इसकी सफाई कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपको यहाँ पर खोलने में और टाइट करने में और इसमें ग्रीसिंग वगैरह ऑयलिंग वगैरह करने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसकी सफाई कर ली जाएगी और इसकी सफाई कर लेने के बाद अब हम इस मोटर को खोलेंगे। अच्छा, मोटर को खोलने में भी बहुत सावधानियां चाहिए क्योंकि मोटर कई बार कुछ लोग खोल लेते हैं और उसके बाद उसको बांध नहीं पाते सही ढंग से, तो भी प्रॉब्लम होती है। पूरा मिक्सर मशीन खोल दिए उसके बाद बांध नहीं पाए तो भी दिक्कत होती है, मिक्सर मशीन ठीक प्रकार से कार्य नहीं करती है। तो यहाँ पर देखिए हम आपको प्रॉपर तरीके से बताएंगे किस प्रकार से खोला जाएगा और इसमें सावधानियां वगैरह क्या हैं, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मोटर को अगर खोलना है ना तो मोटर को खोलने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा। मोटर को खोलने के लिए सबसे पहले आपको एक यहाँ पर बोल्ट दिखाई दे रहा होगा, तो ये वाला बोल्ट और ये वाला बोल्ट, ये दोनों बोल्ट खोलना है। लेकिन खोलने से पहले सावधान रहिएगा, खोलने से पहले आपको करना क्या है, ये जो हमारा मोटर फिक्स है एक जगह पे, उस फिक्स को निशान लगा लेना है ताकि दोबारा से जब हम मोटर को फिक्स करें तो वो उसी प्रकार से फिक्स हो। तो निशान कैसे लगाएंगे, किसी मार्कर के द्वारा हम निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस मार्कर के द्वारा हम इसमें निशान लगा लेंगे।
ये यहाँ से ऐसे मार्कर के द्वारा हम निशान लगा देंगे, ताकि जब हम दोबारा से इस मोटर को फिक्स करें तो ये मोटर इसी जगह पे फिट हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से इस तरह से आपको निशान लगा लेना है। इस तरह से निशान लगाने से मतलब ये होता है कि कंपनी जैसा मोटर फिक्स करके देती है, फिट करके देती है, आप उसी पे फिर से मोटर को बांधेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ पर क्लियर तरीके से आप देख पा रहे होंगे। अब इसके बाद आपको ये दोनों बोल्ट खोलने होंगे। तो चलिए हम दोनों बोल्ट खोल लेते हैं। बोल्ट को खोलने के लिए आप टी रिंच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इस प्रकार से प्लायर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्लायर से भी ये खुल जाएगा। तो चलिए हम इसको खोलने की कोशिश करते हैं। यहां पर देख सकते हैं दोनों ही बोल्ट खुल चुके। अब दोनों ही बोल्ट खुल जाने के बाद अब आपको करना क्या है, ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसको इस तरह से निकाल लेना है। तो देख सकते हैं ये ऊपर वाला पार्ट इस आर्मेचर को लेते हुए इस तरह से निकल चुका है। अब इसके निकल जाने के बाद ये जो हमारा पीछे वाला पार्ट है इस प्रकार से लगा हुआ है, इसको भी खोल लेना है, इसको भी हटा लेना है, क्योंकि इसमें ग्रीसिंग ऑयलिंग करना होगा ना, इसलिए इसको भी निकाल लेना है। तो इसको निकालने के लिए आपको करना क्या होगा, ये जो कार्बन ब्रश लगा है ना, इस कार्बन ब्रश को निकालना होगा। तो ये कार्बन ब्रश एक पीवीसी प्लेट पर लगाया गया है और पीवीसी प्लेट को 4 स्क्रू के द्वारा कसा गया है। तो सबसे पहले हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से उन चारों स्क्रू को खोल लेंगे और चारों स्क्रू को खोल लेने के बाद कार्बन ब्रश हमारा निकल जाएगा। तो चलिए हम खोल लेते हैं। ये ब्रश होल्डर यहाँ से तो खुल चुका है। अब यहाँ से खुल जाने के बाद ये जो वायर दोनों कार्बन ब्रश में लगे हुए हैं, तो उस कार्बन ब्रश को ही निकाल लेते हैं। कार्बन ब्रश को निकालने से क्या होगा कि हमारा जो ये प्लेट है, ये प्लेट यहाँ से निकल जाएगा और हम इसको आसानी से निकाल सकते हैं। तो किसी एक तरफ का हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो कार्बन ब्रश है, इसका ये जो क्लिप है इसको हटाएंगे इस तरह से, और इसको हटाने के बाद ये जो वायर है इसको हटा लेंगे, और इसको हटाने के बाद ये जो हमारा प्लेट है ये आसानी से एक साइड में निकल जाएगा। तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं ये इस तरह से निकल जाता है, और इस तरह से निकल जाने के बाद अब आपको इसमें देख सकते हैं कितनी गंदगी हुई है। तो इस गंदगी को सफाई करना है, और सफाई करने के बाद इसमें ऑयलिंग ग्रीसिंग करना है। तो ये सारी चीज़ें अगर हम कर लेते हैं तो इसकी जो प्रॉब्लम होगी वो फिक्स हो जाएगी, वो सही हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से इसकी सफाई कर लेना है पहले, और इसकी सफाई करने के बाद ही इसमें ग्रीसिंग वगैरह करना है। तो बढ़िया तरीके से कपड़े से इसकी सफाई कर लेते हैं। तो इसकी सफाई हो चुकी है। अब हम इसकी सफाई कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक छर्रा है, इसको बेहतर तरीके से संभाल के रखना है, क्योंकि अगर आप इसको नहीं लगाते हैं तो और दिक्कत हो जाएगी। तो इस छर्रे को भी संभाल के रखना है। अब इसके बाद इस आर्मेचर को हम यहाँ से निकालते हैं। आर्मेचर को यहाँ से निकालते समय आपको ये ध्यान देना है कि इसमें जो वाशर लगे होते हैं उन सभी वाशरों को चेक कर लेना है, कोई वाशर तो नहीं फूटा हुआ है इसमें से। तो यहाँ पर देखिए सभी वाशर तो सही है, क्लियर है, और इसमें भी जो वाशर लगे हुए हैं वो भी सब सही है। तो वाशर तो कोई नहीं फूटे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वाशर अगर फूटते हैं तो वाशर को फिर से लगा लेना है, और जितने ही वाशर इसमें लगे हुए हैं उतने ही वाशर लगाना है आपको। तो यहाँ पर क्लियर तरीके से आप देख सकते हैं सभी वाशर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और ये जो हमारा शाफ्ट है ये बिल्कुल गंदा हो चुका है, तो इसकी बढ़िया से सफाई कर लेनी है। सफाई कर लेने के बाद इसमें ऑयलिंग ग्रीसिंग कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से हम इसकी सफाई कर रहे हैं, और सफाई करने के बाद इसको लगा देंगे और ग्रीसिंग ऑयलिंग कर देंगे। तो ये जो हमारा मोटर की आवाज़ है वो आवाज़ ख़त्म हो जाएगी, वो आवाज़ सही हो जाएगी। तो यहाँ पर आप क्लियर तरीके से देख पा रहे होंगे कि किस प्रकार से इसकी सफाई की जा रही है और किस प्रकार से इसको फिर से फिटिंग किया जाएगा। ये है हमारा ग्रीस, और इस ग्रीस को इस तरह से निकालेंगे और इसके शाफ्ट पे ऐसे लगा देंगे। हो सके तो रेगमार पेपर से इसकी सफाई भी आप कर सकते हैं। अगर रेगमार पेपर से सफाई कर लेंगे तो और ज़्यादा बेटर हो जाएगा। ये देख सकते हैं इसके शाफ्ट की इस प्रकार से ग्रीसिंग कर ली जाएगी, और इस साइड में भी आपको ग्रीसिंग कर लेना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरे साइड में, और यहाँ पर जो छर्रा लगता है उसमें भी थोड़ा सा ग्रीस डाल देना होगा, ताकि अब ये जो मोटर चले वो बिल्कुल स्मूथ चले। तो यहाँ पर आप क्लियर तरीके से देख पा रहे होंगे कि किस तरह से इसकी ग्रीसिंग की जा रही है। तो इसके शाफ्ट में ग्रीसिंग हो चुकी। इसके शाफ्ट में ग्रीसिंग हो जाने के बाद ये जो हमारा वाशर है, इस वाशर को हम उसके स्थान पे लगा लेते हैं जहाँ पे वो लगा हुआ था। तो चलिए हम इस वाशर को यहाँ पे लगा लेते हैं। तो वाशर लग चुका है। अब वाशर पे भी थोड़ा सा हम ग्रीसिंग कर देंगे। तो इसकी प्रॉपर ग्रीसिंग हो चुकी है। अब ये जो हमारा बुश है, इस बुश में भी ग्रीसिंग करना है। तो चलिए हम बुश में भी ग्रीसिंग कर लेते हैं।
तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से हर एक पार्ट्स की, हर एक पोर्शन की ग्रीसिंग की जा रही है। इससे जो हमारा मोटर होगा वो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा और बढ़िया तरीके से कार्य करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि किस प्रकार से ग्रीसिंग करना है, कहाँ कहाँ पे करना है, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। तो इस बुश में हमारा जो ग्रीस है वो लग चुका है। अब इस ग्रीस के लग जाने के बाद जो हमारा दूसरा वाला बुश है इसमें भी ग्रीसिंग करना है। तो चलिए हम इसमें देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से अंदर तक ग्रीसिंग कर लेना है ताकि जो हमारा मोटर अब यहाँ पर वर्क करे वो। तो यहाँ पर ग्रीसिंग हो चुकी है। ग्रीसिंग हो जाने के बाद अब हम इसकी फिटिंग करेंगे। तो चलिए हम फिटिंग कर लेते हैं। फिटिंग कैसे कैसे करना है, जैसे जैसे हमने निशान लगाया था और जैसे जैसे इसको निकाला गया था उसी प्रकार से इसकी फिटिंग भी करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने ये निशान लगाया था, इस निशान को देखते हुए आपको फिटिंग करना है। तो चलिए हम उस निशान को देखते हुए फिटिंग कर लेते हैं। आपको सबसे पहले ये इसका जो आगे वाला पार्ट होता है वो लगाना होता है। तो चलिए हम इसके आगे वाले पार्ट को लगा लेते हैं। कुछ इस प्रकार से ये लगेगा, देख सकते हैं इस तरह से इसको देख सकते हैं। बिल्कुल अब स्मूथ हो गया, ये कोई दिक्कत नहीं हो रही है इसमें। अब ये बिल्कुल स्मूथली घूम रहा है। यहाँ पर देखिए जो इसका शाफ्ट है ये बिल्कुल स्मूथ तरीके से घूम पा रहा है। अब इसके बाद इसका जो स्टेटर होगा उसकी फिटिंग करेंगे। तो उसकी फिटिंग कुछ इस प्रकार से कर दी जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो हम निशान लगाए हुए थे ना वो निशान यहाँ पर दिखना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए एक निशान तो यहाँ पे मिल रहा है और दूसरे निशान को हम इस तरह से मिला देंगे। तो कुछ इस प्रकार से इसकी फिटिंग हो जाएगी। अगर हम निशान ना लगाए होते तो फिर हम ढूंढते कि फिटिंग कैसे करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से ये फिट हो चुका है। इसके फिट हो जाने के बाद अब ये जो हमारा यहाँ पर छर्रा होता है पीछे में, इस छर्रे को इसमें रख देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से छर्रे को हमने इसमें रख दिया है। और इसमें रख देने के बाद ये जो हमारा पीछे वाला पार्ट है, पीछे वाला जो पोर्शन है, इसको भी फिट करना है। इसको फिट करने के लिए आपको वही निशान देखना होगा जो निशान हमने लगाया हुआ था। तो देख सकते हैं इस साइड में ये निशान है। निशान को देखते हुए आपको मिलान करते हुए इसको इस तरह से लगा लेना है। इसको इस तरह से लगाने से पहले आपको ब्रश होल्डर का जो पीवीसी प्लेट है उसको लगाना पड़ेगा ताकि ब्रश होल्डर यहाँ पर फिक्स हो सके। चलिए हम ब्रश होल्डर को इसमें फिक्स कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से लग जाएगा। इसके लग जाने के बाद इसके स्क्रू जो है उसको टाइट कर दिया जाएगा। तो चलिए हम स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये बढ़िया तरीके से फिट हो चुका है। और इस ब्रश होल्डर के फिट हो जाने के बाद तो यहाँ पर आप क्लियर तरीके से देख पा रहे होंगे इसका जो निशान होगा उस निशान को मिलाते हुए आपको लगाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये निशान इस साइड में है और इसी साइड में कर करके आपको लगाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये लग जाएगा। और इस प्रकार से लगने के बाद हम जो ब्रश होल्डर है उस ब्रश होल्डर में कार्बन ब्रश वगैरह लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से ये इसमें फिक्स हो जाएगा। और इसमें फिक्स हो जाने के बाद अब यहाँ पर इसकी फिटिंग कर लेंगे। और इसकी फिटिंग कर लेने के बाद हम यहाँ पर कार्बन ब्रश वगैरह लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये लग चुका है। और इसके लग जाने के बाद अब हम इसके बोल्ट को फिट कर लेते हैं। तो इसका जो बोल्ट है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे लगेगा। लगाने के बाद हम इसको प्लायर की मदद से या फिर टी की मदद से इसको टाइट कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से इसमें लग जाएगा। और इसके लग जाने के बाद हम इसकी फिटिंग कर देंगे। चलिए हम इस बोल्ट को टाइट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं मोटर की फिटिंग बढ़िया तरीके से हो चुकी है। अब हम इस शाफ्ट को घुमा करके देख लेंगे तो ये बिल्कुल स्मूथली घूम रहा है, इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या अब नहीं है। तो अब ये हमारा जो मोटर है ये ज़्यादा आवाज़ नहीं करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से जो हमारा कार्बन ब्रश है इस कार्बन ब्रश को अब लगाना है। और कार्बन ब्रश को लगाने के बाद हम इसकी मोटर की फिटिंग कर लेंगे। और मोटर की फिटिंग करने के बाद हम आपको इसको चला करके दिखाएंगे कि ये मोटर कितना स्मूथली चल रहा है और कितनी आवाज़ इसमें से अब आ रही है। तो यहाँ पर आप क्लियर तरीके से देख पा रहे होंगे कार्बन ब्रश को कुछ इस प्रकार से फिट किया जाएगा। तो यहाँ पर सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी कि किस प्रकार से हम इसकी प्रॉब्लम को फिक्स किए और किस प्रकार से हमने इसको सही किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से ये जो हमारा इसका क्लिप है इसके क्लिप को इस प्रकार से लगा दिया जाएगा और यहाँ पर इस तरह से बेंड कर दिया जाएगा। तो ये हमारा जो कार्बन ब्रश होता है ये लग गया। अब इसके बाद दूसरे साइड का भी कार्बन ब्रश लगा लेना है उसी प्रकार से। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से कार्बन ब्रश का जो ये सिरा होगा ये इस तरह से इसके अंदर लाया जाएगा और इसके बाद इसको इस तरह से दबा दिया जाएगा
ताकि स्प्रिंग जाके अंदर बेंड हो जाए, और स्प्रिंग के बेंड हो जाने के बाद ये जो हमारा वायर का पार्ट है, इस वायर के पार्ट को कुछ इस प्रकार से लेकर के आना है और यहाँ पर कुछ ऐसे लगा देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से ये जो हमारा वायर है ये बढ़िया तरीके से लग गया है। अब इसके लग जाने के बाद अब हमको करना क्या होता है, अब इसकी फिटिंग करना होता है। तो चलिए हम इसकी फिटिंग कर लेते हैं। इसकी फिटिंग करने के लिए सबसे पहले ये जो हमारा हाउसिंग है, इस हाउसिंग में इसको हम फिट करते हैं। इस हाउसिंग को थोड़ा सा सफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से इसकी सफाई कर लेंगे और सफाई कर लेने के बाद ही हम इसमें लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जितने भी पार्ट्स थे उसको हमने किस प्रकार से निकाला, किस प्रकार से असेंबल हो रहा है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल रही होगी। तो यहाँ पर देखिए इस मोटर को अब इसमें फिक्स करना है। इस मोटर को फिक्स करते समय आपको ये ध्यान देना है कि कौन सा सिरा ऊपर होना चाहिए, कौन सा सिरा नीचे होना चाहिए। तो ये वाला जो सिरा आप देख रहे हैं ना, कुछ इस प्रकार से ऐसे ही इसको होना चाहिए। तो चलिए हम इसको इस तरह से लगा लेते हैं। अब यहाँ पर नीचे में आप कुछ रबड़ देख रहे होंगे, 1 2 3 4 यहाँ पर रबड़ हैं। उन चारों रबड़ को कुछ इस प्रकार से रखना है कि वो उस रबड़ में ये जो नोब है ये चला जाए। तो आपको यहाँ से अंदर से इस तरह से लेकर आना है और अंदर से लेकर का आने के बाद आपको जो नोब दिख रहा है आपको वो रबड़ में लग जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से वायरों को ऊपर हम कर लेंगे और वायरों को ऊपर करते हुए इस मोटर को कुछ इस प्रकार से लेकर के आएंगे ताकि उसका नोब जो है वो और उन रबड़ों में लग सके। तो चलिए हम उन रबड़ों में उसके नोब को फिक्स कर लेते हैं, लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको घुमा करके एडजस्ट कर लेना होगा और एडजस्ट कर लेने के बाद जो इसके नोब हैं वो सब रबड़ में लग चुके हैं। अब इसके नोब के रबड़ में लग जाने के बाद अब आपको करना क्या होता है, आगे वाला जो पार्ट होता है वो फिक्स करना होता है। तो आगे वाले पार्ट को कैसे फिक्स किया जाएगा हम आपको बता दें। तो यहाँ पर आप क्लियर तरीके से देख पा रहे होंगे कि ये जो पार्ट है ये रबड़ में लग चुका है। अब रबड़ में लग जाने के बाद ये वाला जो वाशर होता है, इस वाशर को यहाँ पे लगाना होगा। तो इसकी भी थोड़ी सी सफाई कर लेते हैं। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसकी भी सफाई कर लेना होगा और इसकी सफाई कर लेने के बाद इसको इसी में फिट करना होता है। तो यहाँ पर देखिए ये फिट होता है इस तरह से, और इस तरह से फिट हो जाने के बाद अब यहाँ पे इसको इस तरह से लगा लिया जाएगा। थोड़ी सी ग्रीसिंग इसमें भी हम कर देते हैं। हालांकि ये बैलेंस करने वाला एक पार्ट होता है, रबड़ होता है, तो ये रोटर को बैलेंस करके रखता है और ज़्यादा आवाज़ नहीं आने देता है। तो इसलिए इसको लगाना ज़रूरी होता है। कहाँ पे लगाएंगे, यहाँ पे लगाएंगे कुछ इस प्रकार से। इस प्रकार से लगा लेने के बाद अब हम इसको इस तरह से फिट कर लेते हैं। तो देखिए ये इस तरह से फिट हो जाता है और इस तरह से फिट हो जाने के बाद अब हम पीछे से स्क्रू को टाइट कर लेंगे। तो चलिए हम पीछे से स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। इस प्रकार से लग जाने के बाद अब हमको मोटर को टाइट करना होगा। तो चलिए हम मोटर को टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मोटर की फिटिंग बढ़िया तरीके से हो चुकी है। अब इस मोटर की फिटिंग के हो जाने के बाद अब हम यहाँ पर लगाएंगे रोटरी स्विच। तो चलिए हम रोटरी स्विच को लगा लेते हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से। तो रोटरी स्विच को लगाने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर 2 नोब बने हुए हैं। इन दोनों नोबों को कुछ इस प्रकार से इसमें लगा लेना है और इसमें लगा लेने के बाद इसको टाइट करना है। तो चलिए हम इसको टाइट करते हैं। अब इसका जो नट है इसको टाइट कर देंगे यहाँ पे। तो देख सकते हैं ये रोटरी स्विच बढ़िया तरीके से फिक्स हो चुकी है। इसके फिक्स हो जाने के बाद इसके नोब को हम इस प्रकार से लगा लेते हैं। तो चलिए हम इसके नोब को इस प्रकार से लगा लेते हैं। तो नोब को लगा लेने के बाद देख सकते हैं ये बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है। तो इस प्रकार से हमारी रोटरी स्विच फिट हो जाती है। इस प्रकार से रोटरी स्विच के फिट हो जाने के बाद अब इसका कनेक्शन करना होता है। तो कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले हम मेन लीड को यहाँ पर लेकर आते हैं और मेन लीड से कनेक्शन कर लेते हैं। देखिए कनेक्शन कैसे करना है हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर देखिए कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, ये जो हमारा न्यूट्रल वाला तार होगा, इस न्यूट्रल वाले तार को आपको लगा लेना है इस प्लेट के जो हमारा ये सर्किट ब्रेकर लगा हुआ सर्किट ब्रेकर में। थोड़ा सा इस प्लेट की सफाई भी कर लेते हैं। सर्किट ब्रेकर में इस प्रकार से लगा लेना है। तो देख सकते हैं सर्किट ब्रेकर के किसी भी एक पिन पे लगा लेंगे। और उसके बाद जो हमारा ये ब्लैक वाला वायर जो हमारे इस मिक्सर मशीन से निकला हुआ है, मोटर से निकला हुआ है, इस वायर को हम लगा लेंगे इस सर्किट ब्रेकर के दूसरे वाले पिन पर। तो कुछ इस प्रकार से न्यूट्रल का कनेक्शन हो जाता है। अब इसके बाद जो हमारा फेज का कनेक्शन है वो फेज का कनेक्शन आएगा हमारे रोटरी स्विच में, और रोटरी स्विच में एक पिन बनी होगी जिसपे या तो L लिखा होगा या तो P लिखा होगा। तो P वाले पॉइंट में हमको ये जो मेन लीड का फेस आया हुआ है वही देना होगा। तो चलिए हम उस तार को लगा दिए। अब इस तार को लगा देने के बाद जो हमारा यहाँ पर पॉइंट बना हुआ है, ये बना हुआ है 1, फिर उसके बाद है 2, उसके बाद है 3। तो आपको उसी सीक्वेंस में इन सभी वायरों को लगा देना है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा रेड वाला है यहाँ पे लग जाएगा, और उसके बाद जो हमारा ये व्हाइट वाला वायर है ये लग जाएगा हमारे फर्स्ट वाले पिन पे, तो यहाँ पर लग जाएगा।
और जो हमारा ये पीला वाला वायर है ये लग जाएगा, और एक हमारा रेड वाला वायर है इसको भी इस तरह से लगा लेना है। तो कुछ इस प्रकार से ये जो हमारा वायरिंग होता है वो क्लियर हो जाता है। इसमें हाई मीडियम लो का वायर होता है, हाई मीडियम लो के वायर को लगा देते हैं। एक एक्स्ट्रा वायर होता है जो स्विच को घुमाने पे इस तरह से चलता है, बैक घुमाने पर भी चलता है, तो वो वायर यहाँ पे लगा हुआ है। तो इस प्रकार से पूरी कंप्लीट वायरिंग हो गई। इस प्रकार से वायरिंग हो जाने के बाद अब हम इसकी फिटिंग कर लेते हैं, और इसकी फिटिंग करने के बाद हम आपको चला करके दिखाएंगे कि मोटर कितना स्मूथली चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए जो अर्थिंग वाला वायर है, इस अर्थिंग वाले वायर को भी कहीं पे एडजस्ट कर दिया जाता है। तो यहाँ पर देखिए फिलहाल में तो कोई स्क्रू हमारे पास है नहीं तो इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं किसी भी पॉइंट पे। तो यहाँ पर ऐसे ही हम इसको छोड़ देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इससे कवर को पीछे से लगा लेते हैं। अब इसके लग जाने के बाद इसमें जो स्क्रू लगता है उन सभी स्क्रूओं को हम लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं पूरी तरह से फिटिंग इसकी हो चुकी है। इसकी फिटिंग हो जाने के बाद अब हम यहाँ पर कपलर फिट करेंगे। कपलर को फिट करने के लिए यहाँ पे जो ग्रीसिंग लगाया गया है उस ग्रीसिंग को हम यहाँ से हटा लेंगे और उसके बाद कपलर को इसमें फिक्स कर लेंगे। तो चलिए कपलर को भी हम यहाँ पर लगा लेते हैं। कपलर को लगाने के लिए बस आपको कुछ नहीं करना है, इसको इस तरह से लगाना है और इसको इस तरह से प्रेस कर देना है। ये जो हमारा कपलर होगा ये बढ़िया तरीके से लग जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कपलर हमारा बढ़िया तरीके से लग गया। इसके लग जाने के बाद अब हम इसका जो मेन लीड है इसको हम सप्लाई में लगाते हैं, और सप्लाई में लगा के आपको दिखाते हैं कि ये जो मिक्सर मशीन है ये बढ़िया तरीके से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो चलिए हम इस मेन लीड को सॉकेट में लगा लिए हैं और अब हम इसको ऑन करते हैं। तो देख सकते हैं ये कितना स्मूथ वर्क कर रहा है। अब इसमें से वो आवाज़ नहीं आ रही है। तो यहाँ पर आपने देखा कि किस प्रकार से इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया। अब इसमें से वो वाली आवाज़ नहीं आ रही है जो आवाज़ इसके पहले आ रही थी। अब ये बिल्कुल क्लियर तरीके से हमारा जो मोटर है बिल्कुल स्मूथली चल रहा है। अब इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। तो आई होप आपको इस वीडियो में सब जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।